Hello guys, and welcome back to my channel. Thanks for tuning in. And today what we are doing is we are going to continue the process that we were doing of fixing Snowy, basically the wheel part, the swing arm part. The bearings that were damaged will be replaced. Just like the last video, I'll be giving some voiceovers wherever there's an explanation required that should help you guys in case you have to change the bearings or the swing arm in the future. So guys, पहले हम जो है बियरिंग लगाते हैं, स्प्रॉकेट बियरिंग है ये। बियरिंग को फिक्स करने से पहले हम लोग ग्रीस करेंगे, so a castrol grease, any kind of grease would work here. Already ये सारे pre-greased रहते हैं और ये sealed bearings हैं, but on a safer side, इसको थोड़ा grease करके बिठाना is always a good idea. तो मैंने लगा दिया grease, थोड़ा mounting point पे भी लगा रहा हूँ. So guys, मैं use कर रहा हूँ nylon mallet. इसमें hammering मत कीजिए directly. Nylon mallet is the only tool that you should be using when you are fixing a ball bearing to a particular wheel or a sprocket. अगर आप hammer use करोगे तो bearing damage हो जाएगा और इसका long term effect खराब हो सकता है. So always use a nylon mallet. और अब हम fix कर रहे हैं sprocket bearing का oil seal. इसको भी थोड़ा सा grease लगा लिया हमने. इसको भी नायलॉन मैलेट से हैमर करेंगे. ऑलवेज हैमर इट ग्रेजुअली, डोंट ट्राई टू एक्सर्ट टू मच फोर्स ऑन अ पर्टिकुलर ऑयल सील और अ बियरिंग. इट विल टेक अ लिटिल बिट ऑफ टाइम टू सेट. तो टाइम दीजिए, आराम से कीजिए इस चीज को. और ये है स्प्रॉकेट माउंटिंग बोल्ट्स. ये पूरा थ्रेडेड है, तो इसका जो छोटा वाला पार्ट है थ्रेडिंग का वो अंदर जाएगा और जो बड़ा वाला पार्ट है वो बाहर रहेगा. सो इनको पहले हैंड टाइट कर लीजिए. और हमने बिठा दिया स्प्रॉकेट को जगह पे. अब हम इसके जो नट्स हैं उनको लगाएंगे. पहले हाथ से लगाएंगे और फिर उसके बाद हम लोग उसको एक रिंग स्पैनर से टाइटन अप कर देंगे. वन थिंग टू बी मेंशन्ड हियर इज ऑल द बोल्ट्स दैट कम फ्रॉम यामाहा हैज नट लॉकर इन देम फ्रॉम द कंपनी. तो आपको अलग से नट लॉकर यूज करने की जरूरत नहीं है. दे आर नेवर गोना कम आउट ड्यूरिंग द राइड. सो ऑलवेज यूज द ओरिजिनल प्रोडक्ट्स ओवर हियर, क्योंकि आप अगर यहाँ पैसा बचाओगे और ये जो स्प्रॉकेट माउंटिंग बोल्ट्स है या स्प्रॉकेट माउंटिंग नट्स है अगर वो निकल गए तो आप समझ सकते हो इट विल बी अ बिग एक्सीडेंट. So guys, the explanation for the bearing thing is there is a sleeve inside the wheel and the two bearings sit on each side. So this bar or this sleeve moves a little bit inside. So what we do is to push out the first bearing, it can be any of the bearings. So what you do is you, because this is going to be a hollow bar, you can put in a screwdriver from one side and you have to go in a tilted manner. So this moves a little bit, so if you go in a tilted manner it tilts up and then there is the bearing sitting here. So you hammer it and then you dislodge one of the bearings from the wheel. So once one bearing comes off, the next one becomes very easy. You can just use any bar or a screwdriver, although a normal bar kind of a thing would be much better, and that way you remove the wheel bearing. So right now I'm using the axle nut to hit this thing out of the place. मेरा ये axle nut खराब वाला है तो मैं इसको use कर रहा हूँ. आप अपना अच्छे वाले axle nut को मत use कीजिए क्योंकि thread damage हो जाएगा. So don't use the good usable axle nut for this job. Use a screwdriver or a bar kind of a thing to do this. The other side of the bearing removal is much easier than the first one. It comes out that easily. Now I'm taking out the fresh bearing, the wheel bearing, and I'll be fixing this onto the wheel now. See, both the sides of the bearing is the same product, is the same part number as well. So it's the same thing. So you can buy two of these and one sits on each side.
सो आई एम हैमरिंग दिस विद अ नायलन मैलेट. नायलन मैलेट ही यूज़ कीजिए. डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक मिल जाएगा आपको. अगर आपको ये करना है तो आप खरीद लीजिए एक नायलन मैलेट. इसके बाद हम जो व्हील के बीच का जो स्लीव है उसको बिठाएंगे, और उसके पहले थोड़ा सा हम उसको ग्रीस कर रहे हैं ताकि वो हमेशा ल्यूब्रिकेटेड रहे. और ये हमने बिठाया स्लीव. अब हम दूसरे तरफ का बियरिंग बिठाने वाले हैं. प्रोसेस सेम ही है. एक और चीज़ यहाँ पॉइंट आप नोट कीजिए कि बियरिंग का कौन सा वाला पार्ट आउटवर्ड रहता है. जो सीलेंट वाला पार्ट है वो आउटवर्ड रहेगा, जो बियरिंग वाला पार्ट है वो इनवर्ड रहेगा. द साइड ऑफ द बियरिंग वेयर द बॉल्स आर विजिबल शुड फेस टुवर्ड्स द इनसाइड ऑफ द व्हील एंड द सील्ड पार्ट वुड बी फेसिंग द आउटसाइड. अब हम बिठा रहे हैं बियरिंग के ऑयल सील को. इसको थोड़ा सा ग्रीस करके बिठा देंगे. इसको हमने रिटेन किया था, मैंने नया खरीदा नहीं था इस चीज़ को. हेलो गाइज एंड वेलकम बैक. और लास्ट दिन ये हुआ था कि मेरे पास स्प्रॉकेट बियरिंग का ऑयल सील नहीं था, जिसके वजह से कि काम कंप्लीट नहीं हो पाया था, मैंने आधे में ही छोड़ दिया था. सो आई वेंट हंटिंग फॉर द ऑयल सील फॉर द स्प्रॉकेट बियरिंग, और वो फाइनली मुझे मिला. और ये RX 100 का पीस है. द पार्ट इज़ फॉर RX 100, बट इट फिट्स ऑल द बाइक्स यहाँ आके कॉमन होते हैं, सो इट वर्क्स. और जो व्हील बियरिंग का ऑयल सील था वो ऑलरेडी प्रेजेंट था मेरे पास, वो ख़राब नहीं हुआ था, तो वी रीयूज्ड इट. बाकी बियरिंग्स मैंने सही से लगा दिए, ऑयल सील्स लग गए, ग्रीसिंग कर दिया सब कुछ. अब सब कुछ करते हैं इंस्टॉल. सो गाइस, जैसे कि मैंने प्रीवियस वीडियो में कहा था कि ये जो स्विंग आर्म है इसमें स्विंग आर्म बियरिंग्स एंड उसके बीच का कॉलर ऑलरेडी प्री फिक्स्ड फ्रॉम द कंपनी था. बस ऊपर के तो जो कवर्स है वो दो कवर्स मैंने लगा दिए, जो कि पुराने स्विंग आर्म से मैंने रिटेन किया था. और फिर मैंने लगा दिया स्विंग आर्म का बोल्ट, और सस्पेंशन का बोल्ट भी उसके बाद हम लगा देंगे, तो इससे हमारा स्विंग आर्म लग जाएगा जगह पर. और ये मैंने बिठा दिया सस्पेंशन बोल्ट. सब कुछ को लगाने से पहले पेट्रोल पे ऐसे वॉश कर लीजिए जैसे कि मैंने किया. और ये है हमारा स्प्रॉकेट एंड हब. ये जो कॉलर है ये अंदर बैठेगा इस तरीके से. और अब मैंने बिठा दिया स्प्रॉकेट एंड हब को व्हील के ऊपर रबर किट्स को बिठा के. So guys, from here what you have to do is you fix the spacers on both the side of the wheels, fix the sprocket, the hub and the brake retainer plate, and then you have to hammer in the axle nut. I am again using the nylon mallet for this. Once that is done, please tighten the nut. Also make sure that you do the chain adjustment before that. And guys, don't forget to replace the front sprocket. I did not have the right tool, so I did it later this way. That was actually a size 8 bolt. Once after everything was done, I checked for one last time if the chain was working fine. And I was ready for a test drive of this bike. I wanted to see if everything is working properly during the run time. और गाइज, अब चलते हैं एक छोटा सा टेस्ट राइड लेने के लिए. उसमें समझ में आ जाएगा कि सब कुछ ठीक से बैठ गया है या नहीं, और सब कुछ ठीक से काम कर रहा है या नहीं. And guys, one small thing, I use the FZ version 1's chain sprocket set here, where the rear sprocket is 40. इससे थोड़ा सा जो हाईवे टॉप स्पीड होगा वो थोड़ा सा रिलैक्स रहेगा,
उतना इंजन रेव नहीं करेगा। बस ये मेरा पर्सनल चॉइस था, आप बिल्कुल ओरिजिनल लगा सकते हो, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैंने बस FZ वर्जन 1 का स्प्रॉकेट यूज किया। So thank you for watching the video. I hope you like this video, and if you did, do give it a thumbs up and do share it with your friends and loved ones. And if you're here for the first time, do consider subscribing to my channel. If you have any questions regarding the whole process, you can shoot down the comments and I will definitely reply to you. Thanks for watching again and keep following. Have a nice day.